आजकल कॉफ़ी बनाने का ये तरीका काफ़ी वायरल हो रहा है और होना भी चाहिए क्योंकि अगर बिना किसी मशीन के इतने सिंपल तरीके से घर पे ही कैफ़े स्टाइल कॉफ़ी बनके तैयार हो जाए तो मज़ा ना आ जाए। बस फिर ट्राई तो करना था। मैंने लिया 1 टेबलस्पून कॉफ़ी, 2 टेबलस्पून चीनी और 1 टेबलस्पून पानी। इसे बीट करने के लिए यूज़ करेंगे चाय छन्नी का, जो मोस्टली हर घर में मिल जाती है। स्लोली स्लोली कॉफ़ी का कलर चेंज होने लगेगा और ये क्रीमी कॉफ़ी फ्रॉथ बनके तैयार हो जाएगा। अब मुझे तो इस फ्रॉथ को बनाने में 5 से 7 मिनट लग गए। हो सकता है आपको इससे ज़्यादा लगे या कम लगे, तो बस हार मत मानना, फ्रॉथ तो बनेगा ही बनेगा। एक ग्लास में डालेंगे बर्फ, इसमें दूध